हाय गाइस, मैं दीपक यादव फ्रॉम यादव जी टेक। आज मैं इस वीडियो में आप सबको Redmi Prime 3S की अनबॉक्सिंग दिखाने वाला हूँ। ये Redmi Prime 3S मैंने 28 तारीख की सेल में फ्लिपकार्ट से पाया है। ये आप भी ऑर्डर कर सकते हैं। इसके लिए मैं आपको ट्रिक इसकी अगली वीडियो में, जब भी इसकी अगली सेल होगी तब मैं आपको बना के दिखाऊँगा। तो चलिए आज इस Redmi Prime 3S की अनबॉक्सिंग करते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, इसको मैंने 28 सितंबर को बुक किया था और ये आज दोपहर के 2 बजे, मतलब आज जो डेट है 30 सितंबर को, ये 2 बजे डिलीवर हो गया है। तो कहा जा सकता है कि फ्लिपकार्ट पे भरोसा किया जा सकता है। फास्ट डिलीवरी थी, मैंने कोई फास्ट डिलीवरी सिलेक्ट नहीं करी थी, स्टैंडर्ड डिलीवरी थी, लेकिन फिर भी ये फास्ट है। 2 दिन के अंदर घर पर डिलीवर हो गया। उनकी पैकिंग भी बहुत बढ़िया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल पॉलिथीन में पैक थी, उसके बाद भी एक फ्लिपकार्ट का ही बॉक्स है जिसे हमें अनबॉक्स करना पड़ेगा। तो आइए इसे भी खोलते हैं। कुछ भी कहिए, पैकिंग इन्होंने बहुत ही बढ़िया की है, क्योंकि 9000 की चीज़ है तो आपको भी पता है कि उसे कितना संभाल के एक जगह से दूसरी जगह भेजना पड़ता है। तो ये देखिए, जैसे हम इसे अनबॉक्स करते हैं, आप देख सकते हैं Redmi Prime 3S का बॉक्स अंदर अवेलेबल है। उसको भी एक पॉलिथीन में लपेटा गया है। भाई ये हटाते हैं, ये किसी काम के लिए। तो ये रहा हमारा Redmi Prime 3S। अब देखिए, अब देखते हैं इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें आपको मिलने वाली हैं और क्या क्या चीज़ें आपको नहीं मिलेंगी। तो आइए इसे अनबॉक्स करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल एक पॉलिथीन कवर दे रखा है, इसको आपको हटाना है। इस पॉली कवर को हटा दिया हमने। इस पॉली कवर का कोई यूज़ नहीं है, जस्ट इस पर एक स्टिकर लगा हुआ है जिसपे वो जस्ट बार कोड दे रखा है और लिखा हुआ है Redmi Prime 3S। थ्रो इट, कोई काम का नहीं है। अगली चीज़ पे चलते हैं। ये रहा हमारा बॉक्स। अब ये अनबॉक्स करने के लिए रेडी है। पॉलिथीन कवर हट गया, अब ये खोला जा सकता है। बॉक्स खोलते के साथ आपको जो सबसे पहली चीज़ दिखेगी वो आपको दिखेगा फ़ोन Redmi Prime 3S। मैंने गोल्डन कलर बुक किया था। वैसे मैंने दोनों कलर बुक कर दिए थे, गोल्डन और सिल्वर। फिर बाद में जो मुझे गोल्डन नहीं अच्छा लगा, इसलिए मैंने सिल्वर कैंसिल कर दिया। वही बताऊंगा कि मैंने एक साथ 2 ऑर्डर कैसे बुक किए थे, उसके लिए भी एक अलग से एक वीडियो बना के आपको शो कर दूँगा। तो ये रहा हमारा फ़ोन Redmi Prime 3S। लुक वाइज तो आप देख ही रहा होगा, राउंड कॉर्नर्स, गोल्डन कलर, वैसे ही सही लगता है। इसमें आपको नीचे की साइड स्पीकर दिए गए हैं और ख़ासकर ये वार्निंग दी गई है कि आपको एक खास बात बता दूं कि इसके अंदर नॉन रिमूवेबल बैटरी है। मतलब बैटरी से कभी भी छेड़छाड़ या इसे ओपन करने की कोशिश कभी भी मत कीजिएगा। जस्ट गो टू सर्विस सेंटर। और देखते हैं, ये फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। ये कैमरा 13 मेगापिक्सल का इसका कैमरा है। उसके साइड में आप देख सकते हैं एक छोटा सा फ्लैश है। ये नीचे स्पीकर दिया गया और डिटेल्स लिखी हुई हैं इस फ़ोन की, मी कंपनी। और आपको बता दूँ, ये फ़ोन जो है ये मेड इन इंडिया है, कोई चाइना का माल नहीं। ये आपको एक पैकेट सब मिलेगा। चलो इसे भी खोल के देखते हैं क्या है। पैकेट खोलोगे तो आपको इसमें कुछ खास नहीं, बस ये 2-4 कागज़ जो इसके वारंटी कार्ड टाइप से होते हैं, ये सब चीज़ें हैं। जिसमें से मेन चीज़ आपको बस एक ही काम आने वाली है, वो है एक पिन। वो भी आपको दिया गया होगा। चलो देखते हैं। ये रही जिसकी मैं बात कर रहा था, पिन। ये कुछ नहीं है, पिन है बस। ये सिम कार्ड जो आपका ट्रे है, आपको इस बात बता दूं कि इस मोबाइल में सिम कार्ड जस्ट, क्योंकि नॉन रिमूवेबल बैटरी तो आप बैक कवर तो खोलोगे नहीं। और सिम कार्ड जो हम साइड से डायरेक्ट ढक्कन खोल के डालते हैं, इसमें कोई ढक्कन वाला सीन ना है। इसमें सिर्फ आप डायरेक्ट इसको पिन इन करोगे
तो स्लॉट आपका बाहर आ जाएगा। तो आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ये सिम निकालने के लिए यूज़ होता है। और अब देखते हैं और क्या क्या मिला है हमारे फ़ोन के साथ। ये चार्जर है, ये 2 एम्पियर का चार्जर है। अब 2 एम्पियर जो नॉर्मल यूजेस होता है, जैसे मेरे पास यूरे का है, उसके साथ मुझे 1 एम्पियर का चार्जर मिला था, जो कि मुझे नहीं लगता ये सही है। अब इस फ़ोन के अंदर जो नॉन रिमूवेबल बैटरी है उसकी पावर है 4000 mAh। 4000 mAh अगर बिल्कुल ही आप हाई यूज़ करोगे तब भी आपको लास्ट कर जाएगा, एक दिन तो चल ही जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उससे ज़्यादा चलाना चाहो तो उससे ज़्यादा भी चल जाएगा, लेकिन एक दिन तो अप्रॉक्स मान लीजिए डेली यूज़ अगर आप कर रहे हो तो। यह आपका डाटा केबल या चार्जिंग केबल कह लीजिए, दोनों आप यूज़ कर सकते हो इसको। डाटा केबल की लेंथ लगभग वही 1-1.5 मीटर के करीब है, और यूएस के हिसाब से ठीक है। और इस डब्बे में और तो मुझे कुछ लगता नहीं कुछ दिया गया है, फिर भी देख लेते हैं। इसको रख देता हूँ मैं साइड में। ये रहा बॉक्स, बस अब कुछ भी नहीं है इसके अंदर। आप देख सकते हैं बॉक्स खाली है, अब कुछ बचा नहीं इसके अंदर। अब नज़र डालते हैं फ़ोन की तरफ। जैसा कि आप सोचते हो बैटरी नॉन रिमूवेबल बैटरी है, इसलिए बैटरी जैसे हर डब्बे खुलने के बाद सबसे पहले आपको बैटरी का एक पैकेट दिखाई देता है, वो नहीं है। आप डायरेक्ट फ़ोन को स्टार्ट कर दीजिए क्योंकि बैटरी पहले से इंस्टॉल्ड है। स्टार्टिंग फर्स्ट टाइम बूटिंग है, इसलिए थोड़ा टाइम तो लेगा। फर्स्ट टाइम अगर आपने सेट कर लिया तो वो रेडी हो गया, आप उसे फर्दर यूज़ कर सकते हैं। इस फ़ोन का मुझे लुक बड़ा पसंद आया, और इसके अंदर MIUI 7 का MIUI 7 का यूज़र इंटरफेस प्री इंस्टॉल्ड है, जिस पे ये काम करता है। जैसे हीरो का में सियानोजेन, सैमसंग का अपना, सबके मतलब अपने अपने यूज़र इंटरफेस होते हैं। तो आइए हम इसे सेट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे लैंग्वेज सिलेक्ट करेंगे, इंग्लिश इंडिया। अगला लोकेशन, जाहिर सी बात है इंडिया। इंडिया कहाँ चला गया? सो दैट्स इट, जैसे इंडिया। बस में टाइम तो लेगा ही लेगा, थोड़ा सा देखते हैं कितना टाइम लेता है। दिखा रहा है सेटिंग लोकेशन। सो अब आगे अभी आपसे पूछ रहा आप कौन सा कीबोर्ड, गूगल का कीबोर्ड, स्विफ्ट कीबोर्ड यूज़ करना चाहते हैं। कोई नेटवर्क अवेलेबल है, जैसे कि मेरे में गुलजार शो हो रहा है, स्किप भी कर सकते हैं। फर्स्ट टर्म्स एंड कंडीशन, इसको तो आपको एग्री करना ही पड़ेगा। सिम कार्ड है तो आप सिम कार्ड डाल दीजिए, नहीं तो आप डायरेक्ट फ़ोन ऑन करके भी अगर आप सिम कार्ड इंस्टॉल करेंगे तो वहीं से ये चालू हो जाएगा। इसमें कोई रीस्टार्ट वाली बात नहीं है। गूगल की ID, फिंगरप्रिंट, ये सब आप बाद में भी कर सकते हैं, मैं फटाफट स्किप कर रहा हूँ इसे। तो ये रहा एग्री कर दिया। ये आपका फ़ोन अब रेडी है चलने के यूजेस के लिए। थीम कोई आपको लेनी हो, मैंने डिफ़ॉल्ट थीम ले रखी है, आप कोई सी भी थीम इसमें से ले सकते हैं। जैसे कि मैं अभी डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट करूँगा, ये मुझे अच्छा नहीं लगा, लड़की टाइप पिंक। सो डिफ़ॉल्ट मैंने सिलेक्ट कर लिया। ओके दैट्स इट। लिखा आ रहा है यू आर रेडी टू रॉक, मतलब आपका फ़ोन रेडी है यूजेस के लिए।